अस्सलामुअलैकुम। आज हम बात करेंगे डॉग कॉइन का एयर ड्रॉप कैसे रिसीव करना है और इसके कौन से आपने टास्क मुकम्मल करने हैं। ये आपने ज़रूर कर लेना है। आपने आ जाना है, डॉग कॉइन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपने इधर आ जाना है क्लेम पे। इस पर क्लिक करेंगे तो इधर लिखा हुआ डॉग्स कम्युनिटी, इस पर आपने क्लिक करके आपने इनके वो ज्वाइन कर लेना कम्युनिटी चैनल। तो दूसरा आपने क्या करना है, इनका एक्स, तो वो आपने इनका ज्वाइन कर लेना है। मैंने ये दोनों किए हुए हैं, तो इनको फॉलो कर देना है। और नीचे इन्होंने लिखा हुआ कि आप अगर ये टोन कीपर अगर आपने इंस्टॉल नहीं किया वो इंस्टॉल कर लो। अगर आपके पास गैस फीस नहीं है, यानी आपके पास टोन कीपर में टोन नहीं है, तो आप इनके स्टार बाय करके तो उससे भी आप टोन फीस यूज़ कर सकते हैं। और स्टार बाय करने का तरीका यही कि आपने इधर आ जाना और आगे आपसे एटीएम कार्ड मांगेगा, वो लगा के आप इनसे वो स्टार ख़रीद लेंगे और स्टार के ज़रिए अपनी आप गैस फीस यूज़ कर सकते हैं। तो ये आपने ज़रूर काम कर लेना। और दूसरा, जब इधर क्लेम का ऑप्शन आ जाए, आपने क्या करना है, आपने अपनी कोई भी एक्सचेंज हो जिस पे ये लिस्ट होगा उसका एड्रेस कैसे निकालना है मैं आपको बताता हूँ। आपने आ जाना है OKX में। OKX में आपने इधर आपने डिपॉजिट पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करके आपने क्रिप्टो पे आ जाना है और इधर सर्च कर लेना है डॉग कॉइन, DOGS। ये आपने क्लिक कर लेना और आपने इधर फिर आपने इधर से ये एड्रेस कॉपी कर लेना है। ये एड्रेस जाके आपने उधर पेस्ट कर लेना है। अगर आपका टोन कीपर भी अगर लगा हुआ है तो वो भी कोई नहीं, उसमें भी आपको मिल जाएंगे, लेकिन उधर आपको गैस फीस ज़रूर लगेगी। इधर ये है कि ये डायरेक्ट आपके एक्सचेंज पे आ जाएंगे। जब एक्सचेंज पे आ जाते हैं आप उसी टाइम उसको, जब जैसे वो लाइव होता है या मकसद जब भी वो बाय सेल होगा तो आप उसी टाइम बाय सेल कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको ज़्यादा बेस्ट है कि आप एक्सचेंज का एड्रेस लगाएं और एक्सचेंज में ही रिसीव करें। ये आपने ज़रूर काम कर लेने हैं। और अब किसी वजह से आपका एयर ड्रॉप ज़ाया ना हो, अगर आपने इनका चैनल फॉलो नहीं किया या एक्स, तो ये ज़रूर कर लेना।